हेलो मालोग, मैं हूं आपका प्यारा अरमान और आप देख रहे हो गोवा जर्नी का सीजन 4। जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था, थोड़ी देर में हम पहुंचने वाले थे गोवा के फेमस दूध सागर वाटरफॉल के पास। और देखो, मैंने उस खूबसूरत नज़ारे को कैप्चर कर ही लिया। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। गोवा के ऐसे ही नए नए हिडन प्लेसेस और ब्यूटीफुल लोकेशंस में आप लोगों के लिए लेकर आता रहूंगा। तो चलिए मामा लोग, सफर को कंटिन्यू करते हैं और गोवा को मेरे साथ एक्सप्लोर करते रहिए।